Hi guys, welcome to my channel. Aji first time mula videos de. To moi ini YouTube panawo guna phabi thaka to. Aji so moramba time pa ase. To time pa noi gina moi bi ko ready thaka nai na. To this time doi ni panai lobo guna. Pula moi Dzuleke jawo phabi sile Dzuleke bon na se gose. To Dzuleke site ni jawo guna de jala ase. To aji first time ase. To support kuribi aro moi kote vlogs kan daily vlogs on banawo aro kiki hobi upload kuri thaibo sabi he view to hai iman nervous thai gise de holibi je edu ja haba je kor pa hoy man sundur se he man sundur aro ifani bi ai sawo pare aya edu jaka sai gina na moi la nervousness to kayab abhi dekho सुंदर सान भी इतना ठंडा था सुबह 3 बजे में निकल गया था तो आज अभी ज़ुलेके में पहुंच गया ना ज़ुलेके पहुंच गया तो अभी हम दोनों का पोइवा जाएगा अभी तो देखते जाओ नेक्स्ट देखो एक्साइटेड होगा चलो चलो 1 2 go Ay, bicho sundur asde. Apne kan aina rasta de bhai jabo idu to. Ay. Chawla mon na ye dei bui mon na se mui to. Ay, man khushi de. Itu to mula itu ke dekhai do mula phai se mula andila pacha se to tai bhai moge kai kuna loi ja se sai thagi be tai to ki thai gole se moge tai bhai kai mula account manager no account manager moi no tanga lo no moi success hoise moi bishi subscriber bai se moi ina bai do manager sahab ho do manager sahab idia gane do kalu ai se moi ne like hey chap call no la kito oh कौन है इतना सुंदर अच्छी तो मैनेजर से तो ताकि तो सुंदर सा कोई दो मुझे अकाउंट मैनेजर से तो फ्यूचर तो तंखा देओ ना सॉरी मत दो खाली मैनेजर साहब जिस इसको दियो राइस दे मुझे आई हैव यू तो ना हाँ को भी विश सुंदर से इतना सान आहिले भी ना ठंडा तो इतना भी खत्म हुआ नहीं दे स्कूटी रहा ना इसे ठंडा से जे लेकिन व्यू पॉइंट ऐसे तो है आइस तो स्नो तो चुदो होनो पुलो गिरे से मुझे स्नो आइस सा बोले जुको दे जाओ कुछ ले जुको दो पोना से जे इस ठंडा से 산밭 खाई था गिरे को के बात नहीं 커피 바나나 가고 가도 뭐 우도 게스트 없어 바로 이제요 뭐나 바이도 비시고 사네요 네 바로 이제 커피 바나나 다니시나 가고 나로 가고 왜 이렇게 피자 시대 이날 그러는 게 피자 Dzuleke bungi 시대 이래가 registration jadi kuribi guna se pai ja se kuro on sapas be life day একটা প্লাস্টিক भी नहीं दे मादी मान सा पास
시 단다스 이때 산올래려나 단다라 하피만 카페에서 나도 묻자. 헤이. 라스타도 에원이세 그건 한 피스 없고 그래서 아이라 핫 거기 나기 거기 사비 시비아제 우마디 자가 라스타 내가 스쿠티 바이크한 게 아이고 그래도 얼럭 딕다라제 왜 분주세 에에에에도 너무 예뻐 너무 예뻐 이거네. 이거 뭐지? 이거 줘 이거 깐다리 그니 아프 레게 레가서 뭐 아빠도 모르는. 그한 하자가 힘드나 안 되면 무슨 쓰고 호재가 호재가 지나서 이래나 저기 니 말나야 그냥 저기 니 말나야 내가 사하래 나기야. 바라기야. 가서 버리야 아이디 아니야 내가 그만 갔다 뭐가 그래서 자기가 한거 말게 돼 그래서 이런 게 그냥 자기 신에서 여러 가지 보면 되게 아야 나도 뭘 아야 뭐지 देखो मेरा हिसाब से 4 घंटा ना 4 आवर्स ड्राइव करने की स्कूटी चलाया क्या मैंने थोड़ा चलाया लेकिन लड़का ही है ना वो फिर चला रहा था तो मैंने बोला नहीं होगा वही चला गया करके तो अभी देखो इतना साफ सफाई यहाँ में डस्टबिन चलाता है देखो इतना सुंदर है ना नागालैंड देखो तो इतना साफ सुथरा मैं तो थक गया थोड़ा सोएगा फोन पहुंचने से सब सामान ले लिया हाँ देखिए este famoso Yes, I'd say I'm soon to remember some shit. No, it's not at all. I tell you not to worry, and that hits me all night. But I should try it tonight. 산비시에서 One day, when you lay me rest, hope that you look back. 니 또 비시 알리 디셔 아로 닭간마 따빠이 디셔 틱스 에디 봐 혹시 너랑 디스네 해주나 응 뭐야 그렇게
Dzuleke ase to into camping area ase. Tapni gani de aina tent ba bhi camping guna barbo itu tree house bhi ase je. Dzuleke यहाँ में कैंपिंग भी कर सकेगा, फैमिली पिकनिक आगे यहाँ में रह सकेगा. इधर में नदी है. वाओ पानी मन सफा से जा सको. या ट्री हाउस इधर में है देखो. ठीक है. हाँ कैंपिंग ग्रोवर है ना, इधर में भी कैंपिंग कर सकते हैं. पानी नदी का सामने देखो इतना सुंदर पिकनिक स्पॉट. पानी देखो इतना सफ़ेद. वाओ इतना साफ. बहुत ठंडा होगा ना ये तो. आगे में भी है ना भाई. नहीं ऊपर पहले से ina ऐसे पानी ऐसे ina से. चल थोड़ा वॉक करेगा उधर. उधर आने से भी चे नदी. यहाँ में ना पिकनिक आने से बहुत अच्छा होगा. नहाएगा, बैठेगा, खाएगा, पिएगा. देखो तो आई थिंक मैंने इंस्टाग्राम में कहाँ का देखा था. उस तरफ को देखा था क्या. अरे हर गजी Đây chụp. helmet po hindi ko kung ka vậy. Lắc năm hả? ये सब Dzuleke है हाँ. लेकिन ये आते समय घुसने वाला है. वो पहले बनाया, फर्स्ट बनाया ना वो जो जाते समय घुसता है वहाँ पे. लेकिन अच्छा है दोनों की तरफ. वो पानी खेती है. पानी खेती निकलने से तो बहुत सुंदर होगा. आजकल तो सब येलो हो गया सब. देखो इतना सारा गाय. इस मालिक कौन है इसका? कौन है देखो बहुत पैसा कमाया होगा मालिक जो. हम भी फ्यूचर में ऐसा शोर पालेगा और गाय पालेगा, मुर्गी पालेगा. हो गया. देखो इतना साफ. ये ढूंढ रहा है तुम्हें ब्यूटी क्वीन. tak memleh mainan nih naskah unjunuk deh kah. Tin baju.
क्या देखिए ऐसे वाओ सुंदर सा भी क्यूट 근데 벨레 내기도 마수도 이리만 수가 저거 거리는 한 올라오네 서버 오 마이 굿네스 마수들 눈여기 멋대 졸게 내가 삼부지시래